सी वार्डरोब पल्ला डिजाइन। यहाँ से हमने पीस सेव कर रखा है। ये हमारी सीएनसी मशीन है, वर्क करेगी, वर्किंग प्रोसेस पे है। डिजाइन कट हो रहा है पल्ले का। कई घंटों का काम मिनटों में हो जाता है सीएनसी से। ये हमारा डिजाइन बन के तैयार हो गया है।